हम बैक अनदर वीडियो। तो ब्लॉग की शूट हो रही है 10:30 बजे से एंड मैं लिया है फ्लिपकार्ट से एक और प्रोडक्ट। तो मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ क्या अनबॉक्सिंग है, क्या नहीं, क्या क्या आता है क्या नहीं। तो गाइस ये रहा बॉक्स, आप देख सकते हो। ये मुझे वैसे रिसीव हुआ है जैसे मेरा पुराना वाला हुआ था एंड आप देख सकते हो। तो पहले हमारा आता है माउस पैड, जो मेरा पुराना वाला माउस पैड था, तो वही मैंने रख दिया इसमें, आप देख सकते हो। इसे रखते हैं साइड। अब देखते हैं रिसीवर। तो रिसीवर भी वही है, आपने देख लिया होगा, अब इसे क्या देखना। अब मेन चीज़ आती है हमारा माउस, जो मैंने आपको शॉर्ट्स में बना के दिखा दिया था। तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा है माउस हमारा। एंड तो गाइस आप देख सकते हो कुछ ऐसा माउस आता है हमारा, RGB लाइट के साथ आता है। तो अब बारी आती है कीबोर्ड की, तो मैं आपको कीबोर्ड दिखाता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार है हमारा ये बॉक्स। अब मैं इसे खोलता हूँ। आप देख सकते हो खुल गया। गाइस आप देख सकते हो। तो गाइस कुछ ऐसा है। तो मैं इसकी पन्नी उतार के दिखाता हूँ कि कैसा है कैसा नहीं। तो गाइस कुछ ऐसा है हमारा ये। इसमें रुपए की भी मिलती है, आप देख सकते हो। एंड आप टाइपिंग तो देख सकते हो। इसमें बैक स्पेस का यहाँ पर पहले जो मेरा वो था ना, तो बैक स्पेस का आता था। अब यहाँ पर बैक स्पेस नहीं लिखा हुआ। एंड यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कुछ ऐसा है पीछे से एंड एक्सटेबल है, आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार है। और स्क्रूज वगैरह लगे हुए हैं पीछे। इसके नीचे स्क्रू लगा हुआ है एक जेब्रॉनिक्स का है ये। अगर ये आप लोगे बिना कॉम्बो के साथ, तो ये आपको पड़ेगा 269 रुपीज़ का फ्लिपकार्ट मिनट पे। अगर आप इसे बिना कॉम्बो के साथ लोगे तो मैंने कॉम्बो के साथ लिया था और मैंने उसकी वीडियो अभी तक अपलोड नहीं करी है। आप मेरे चैनल पे जाके उसकी शॉर्ट वीडियो देख सकते हो, वहाँ से आप देखना। अब यहाँ से आता है, आप इसमें कार वाला गेम भी खेल सकते हो कि लेफ़्ट राइट, बाइक में भी खेल सकते हो स्टॉपी लेफ़्ट राइट कुछ ऐसा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक के लिए बाय।